Hello friends, how are you? I hope you're doing well friends. फ्रेंड्स मैं होम्योपैथिक फिजिशियन डॉक्टर नीलमणि। मैं आप लोग को डिजीज़ और उसके होम्योपैथिक मेडिसिन बता रही हूँ। आप लोग हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। हमारा क्लिनिक है बेंगलोर में, सरजापुरा रोड, डोमसंद्रा सर्कल, अपोजिट ऑफ SBI बैंक, फर्स्ट फ्लोर ऑफ रामदेव मेडिकल। फ्रेंड्स, आप लोग को कुछ भी प्रॉब्लम हो तो आप लोग हमारे क्लिनिक पे आके मिल सकते हैं। हमारे क्लिनिक पे कंसल्टेशन फ़ी फ्री है। आपको कुछ मेडिसिन बताने जा रही हूँ। रस्टक्स मेडिसिन हम लोग कब लेते हैं फ्रेंड्स? ऐसे तो बहुत सारे सिम्टम्स में रस्टक्स मेडिसिन यूज़ होती है, बट जब हम बारिश में भीग गए हैं तो कफ कोल्ड हो, रनिंग नोज़ हो, आई से वाटर डिस्चार्ज हो, थ्रोट में इन्फेक्शन हो, गले में पेन हो, इसके बाद हम रस्टक्स मेडिसिन यूज कर सकते हैं। 30 CS पोटेंसी का 2 ड्रॉप्स आधे आधे घंटे पे 2 डेज तक लीजिए, बहुत अच्छा रिजल्ट है। और कुछ भी प्रॉब्लम हो आप हमारे क्लिनिक पे आकर के मुझसे मिल सकते हैं। प्लीज़ आप लोग हमारे वीडियो को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। थैंक्स फ्रेंड।